going to cover one topic. Kyunki ye sirf 1 ghante ki class hai, so probably we are going to cover the topic which is being fleshed to you here. That is the last topic of chapter number 12, jo hai relative motion analysis of two particles. We are going to cover this topic in today's lecture. Shayad hum isse relevant kuch examples to cover kar lein, lekin as far as exercise problem are concerned, wo probably hum kal ki class mein cover karenge, ek aadh exercise ka problem, aur phir kal ki class mein hum kinetics jo hai chapter number 3 usko start kar denge. So before moving on to today's lecture, agar hum is पूरे चैप्टर की बात करें तो मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स ऑफ दिस चैप्टर बेसिकली डील्स विद काइनेमेटिक्स ऑफ अ सिंगल पार्टिकल. सो पहले जितने टॉपिक भी हमने किए हैं आफ्टर सिलिंड्रिकल कंपोनेंट्स, ये तमाम के तमाम टॉपिक जो है वो डील कर रहे थे सिंगल पार्टिकल और उसकी काइनेमेटिक्स के. ये जो लास्ट टू टॉपिक्स हैं दे आर बेसिकली रेलिवेंट टू काइनेमेटिक्स ऑफ टू पार्टिकल्स. पहला हमने लास्ट वीक कवर किया था विच वॉज द एब्सोल्यूट डिपेंडेंट मोशन एनालिसिस ऑफ टू पार्टिकल्स, जिसमें हमने देखा था कि अगर आप दो पार्टिकल्स को इफ यू कनेक्ट देम विद द हेल्प ऑफ इनएक्सटेंडेबल कॉर्ड्स एंड रोप, देन हाउ कैन यू रिलेट द काइनेमेटिक्स ऑफ वन पार्टिकल विद द अदर वन. आज का जो हमारा टॉपिक है दैट इज बेसिकली द रिलेटिव मोशन एनालिसिस ऑफ टू पार्टिकल्स. थोड़ा सा इसके हवाले से मजीद बात करते हैं. अप टिल नाउ द एब्सोल्यूट मोशन ऑफ अ पार्टिकल हैज बीन डिटरमाइंड यूजिंग अ सिंगल फ्रेम ऑफ reference. However, when the path of motion for a particle is complicated, sometimes it is more feasible to analyze the motion in parts by using two or more frames of reference. For the time being, we are going to consider only translating frames of reference and we are not going to consider the rotational frame of reference. Ab ye hai kya topic? In order to understand this topic, let us consider a particle, say this particle A, which is traveling along a path represented by path A as shown to you in the figure. Right now this path is shown to you as a curved path, but this may be any path, maybe it may be a straight line path or it may be a curved path as shown to you in the figure. Then you have another particle, which is this particle B, and it is again traveling along some path which is being represented by path BB in the figure. Again, aapko curved path show kiya gaya, but it can be a straight line path as well. So you have two particles, both of them are traveling at their own paths A and BB respectively. Now if I ask you to define the position of particle A, then as per our previous understanding of this chapter, this is a stationary frame of reference jiske origin ko main O se represent karta hun. So if I ask you to represent the position of particle A, you are going to use a position vector, which is this position vector RA, which is being referenced from the fixed origin O. So ये position vector RA है. अब ये position vector आपने किसी ना किसी specific coordinate system में लिखा होगा, बेशक वो coordinate system आपके पास XYZ coordinate system है या NTB है या R theta V है, but this position vector is going to be referenced from the fixed origin, which is origin O of the XYZ coordinate system. Okay, similarly अगर मैं आपसे कहूँ कि please define the position of particle B, so for particle B again you are going to use the same method to define a position vector, which is this vector RB, which defines the position of particle B with respect to that fixed origin. Now samajhne ki baat kya hai ki kyunki ye dono position vectors RA and RB are being referenced from a fixed origin O, so wo tamam cheeze, wo tamam quantities which are being referenced from a fixed origin are termed as absolute thing. For example, this position vector RA, since it is being referenced from the fixed origin, so it is termed as the absolute position vector. Similarly, this position vector RB, since it is being referenced from the fixed origin, it is also termed as the absolute position vector. So both vectors RA and RB are absolute vectors because both of them are being referenced from the fixed origin. इसके मुकाबले में अगर मैं आपसे कहूँ कि you need to define the position of particle B with respect to particle A, which itself is moving along the path AA. So in order to define the position of B with respect to A, you are going to define this vector, which is RBA vector. Now this vector, since it is being referenced from a moving point rather than a fixed origin O, so wo tamam cheeze jo ke fixed origin se reference nahi ki jati balki kisi moving frame of reference se aap measure karte hain, those things are termed as relative things. So in this case,
this RBA is basically termed as the relative position vector, which defines the relative position of B with respect to A, whereas these two vectors RA and RB, since they are being referenced from the fixed origin, so they are termed as the absolute position vector. So aapke paas relative position vector RBA aa jayega, and by vector addition, agar in is vector addition ko dekhein, so RA plus RBA should be equal to RB. That is, the absolute position of B should be equal to the absolute position of A plus the relative position of B with respect to A. Ab ye teenon cheeze jo hai, they are basically vector quantities. Vector quantities se kya murad hai ki aap simply 2 plus 3 equal to 5 nahi likh sakte. Rather, aapne in teenon position vectors ko, beshak wo absolute hain ya relative hain, kisi na kisi coordinate system mein likha hua hoga, aur coordinate system mein likhne ke baad aap inko vectorically jo hai wo add kar rahe hain. So RB should be equal to RA plus RBA, that is the absolute position of B should be equal to the absolute position of A plus the relative position of B with respect to A. Isi tarah agar main aapse kahun ke you need to find out the relative position of A with respect to B, so in that case aapka jo vector RA bhi hoga uske liye equation kya ban jayegi, it is going to be RA should be equal to RB, which is the absolute position of B, plus the relative position of A with respect to B. तो आपकी equation जो है वो इस तरह बन जाएगी. अब इस equation में देखें, बेशक आप वो ये वाली equation देख लें या AB वाली equation देख लें, इसमें sequence बहुत important है कि जिसकी भी आप relative position find out कर रहे हैं, RBA find out कर रहे हैं, so RB should be written first. It should be equal to RA plus RBA. इसी तरह अगर आप relative position of A with respect to B find कर रहे हैं, तो then RA should be written first. It should be equal to RB plus RAB. Physically अगर हम देखना चाहें, तो both these relative position vector RBA and RB, they are equal in magnitude but opposite to each other. For example, RBA is basically the relative position of B with respect to A. जिसके respect से आप find out कर रहे हैं, वो एक तरह से कर क्या रहे हैं कि you as an observer are considering yourself to be standing at point A or position A. इसी तरह अगर आप relative position of A with respect to B कर रहे हैं, so as an observer you consider yourself to be standing at point B and looking towards particle A, तो उसकी position आपको किस तरह की नजर आएगी. So that is the difference between relative position and absolute position vector. थोड़ा सा मैं अगर summarize करूँ, तो relative तमाम वो चीज़ें जो कि किसी ना किसी मूविंग ओरिजिन से, मूविंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस से मैयर की जा रही हैं, दे आर टर्म्ड एज रिलेटिव थिंग. वो तमाम चीज़ें जो किसी फिक्स्ड ओरिजिन से रेफरेंस की जा रही हैं, दे आर टर्म्ड एज एब्सोल्यूट थिंग. देन द रिलेटिव पोजीशन ऑफ बी शुड बी इक्वल टू द रिलेटिव पोजीशन ऑफ ए प्लस सॉरी एब्सोल्यूट पोजीशन ऑफ बी शुड बी इक्वल टू द एब्सोल्यूट पोजीशन ऑफ ए प्लस द रिलेटिव पोजीशन ऑफ बी विद रिस्पेक्ट टू ए. और वेक्टर एडिशन के हवाले से अगर हम देखें, RBA को अगर मैं मजीद सिंप्लीफाई करके लिखना चाहूँ, तो बेसिकली RBA वेक्टर शुड बी इक्वल टू RB वेक्टर माइनस RA वेक्टर. अगेन या आप ग्राफिकली इनको वेक्टोरिकली ड्रॉ कर लें, या आप इनको कंपोनेंट्स की फॉर्म में लिख के सब्ट्रैक्ट या ऐड कर लें, यू कैन फाइंड आउट द रिलेटिव पोजीशन वेक्टर. इसी तरह अगर मैं रिलेटिव पोजीशन वेक्टर RAB की बात करूँ, तो दैट वेक्टर इज बेसिकली RA वेक्टर माइनस RB वेक्टर. तो जब भी आप रिलेटिव पोजीशन फाइंड करते हैं, वो आप इस तरीके से रिलेटिव पोजीशन जो है वो डिटरमिन कर सकते हैं. ओके, नाउ वंस वी हैव टॉक्ड अबाउट द रिलेटिव पोजीशन, नाउ इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द रिलेशनशिप ऑफ वेलोसिटी, हम करेंगे क्या कि हम इस पूरी इक्वेशन को विद रिस्पेक्ट टू टाइम जो है वो डिफरेंशिएट कर देंगे ऑन बोथ साइड्स. तो आपके पास डी आर बाई डी टी जो है वो वेलोसिटी बन जाती है. तो द फर्स्ट टर्म वुड बिकम वी बी, विच रिप्रेजेंट्स द एब्सोल्यूट वेलोसिटी ऑफ बी. इट शुड बी इक्वल टू द एब्सोल्यूट वेलोसिटी ऑफ ए प्लस रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ बी with respect to a. आपकी ये जो RBA वाली टर्म है, it would become VBA, which represents the relative velocity of b with respect to a. इस relative velocity से मुराद क्या है कि again, if you consider yourself to be standing at point A, आपको b की velocity किस हिसाब से नजर आएगी, वो basically ये VBA represent कर रहे हैं. Similarly, आपके पास acceleration में भी यही relationship आएगा. जब आप velocity को एक दफा दोबारा differentiate करेंगे, AB should be equal to AA plus ABA, where ABA represents the relative acceleration of B with respect to A, and AB and AA represents the absolute accelerations of B and A respectively. So basically आपके पास ये तीन relative motion equations आ गई हैं. One is this equation, which is the relative position equation. This one is the relative velocity equation, and this one is the relative acceleration equation, which are going to be used
फॉर सॉल्विंग वेरियस प्रॉब्लम्स रेलेवेंट टू दिस टॉपिक. इसमें जिस तरह मैंने पहले कहा कि इस सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, आर बी शुड बी इक्वल टू आर ए प्लस आर बी. अगर आप यहाँ आर ए भी लिख देते हैं तो देन योर इक्वेशन वुड बी रॉन्ग, बिकॉज बाय डेफिनेशन दिस आर बी ए इज नॉट इक्वल टू आर ए बी, रादर दिस आर बी ए शुड बी इक्वल टू माइनस आर ए बी, यानी एक दूसरे के बिल्कुल ऑपोजिट हैं ये दोनों वैक्टर्स आर बी ए और आर ए बी. सो इज द टॉपिक क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस सर. ठीक है, अब इसी से जी पूछें. थोड़ी सी आपकी आवाज कट रही थी, मुझे आपका क्वेश्चन समझ नहीं आया, कि आप दोबारा पूछ सकते हैं? दोबारा से रिपीट करें फर्स्ट पैराग्राफ. देखें, हमने इसमें सिर्फ बात ये की है कि अभी तक हमने जनरली एक सिंगल पार्टिकल के मोशन को कंसिडर किया था. अब इस केस में हम कर कह रहे हैं कि हमारे पास दो पार्टिकल्स हैं. वन इज पार्टिकल ए विच इज ट्रेवलिंग अलोंग द पाथ विच इज शोन टू यू एज ए ए. दिस मे बी अ स्ट्रेट लाइन और अ कर्व पाथ, वॉट एवर पाथ आप कंसिडर कर रहे हैं. इसी तरह पार्टिकल बी इज अनदर पार्टिकल विच इज मूविंग अलोंग पाथ बी बी एज शोन टू यू हेयर. एज फार एज द पोजिशन ऑफ पार्टिकल ए एंड बी आर कंसर्न, आप पोजिशन वैक्टर्स आर ए और आर बी की मदद से ये पोजिशन डिफाइन कर सकते हैं. चूंकि ये आर ए और आर बी आप एक फिक्स ओरिजिन से मैयर कर रहे हैं, तो ये जो दोनों वैक्टर्स हैं आर ए एंड आर बी, दे आर टर्म्ड एज एब्सोल्यूट पोजिशन वैक्टर्स. तो वो तमाम चीज़ें जो फिक्स ओरिजिन से रेफरेंस की जाती हैं वो एब्सोल्यूट कहलाती हैं. इसके मुकाबले में अगर मैं आपसे कहूँ कि आप अपने आप को कंसिडर करें टू बी स्टैंडिंग ऑन पार्टिकल ए और आप पार्टिकल बी की पोजीशन डिफाइन करें विद रेस्पेक्ट टू ए, तो देन दिस वेक्टर विच इज आर बी ए इट इज टर्म्ड एज द रिलेटिव पोजीशन वेक्टर. रिलेटिव हम क्यों कहते हैं? बिकॉज इट इज बीइंग मेजर्ड फ्रॉम अ पार्टिकल विच इटसेल्फ इज मूविंग, जो कि अपना मोशन कर रहे हैं उसके हिसाब से आप देख रहे हैं. तो अगर आप अपने आप को कंसिडर करेंगे कि यू आर कंसिडरिंग योर सेल्फ टू बी स्टैंडिंग ऑन पार्टिकल ए, आपको बी का मोशन किस तरह का नजर आएगा, वो फिर आपकी वो रिलेटिव चीजें आ जाती हैं. तो वो तमाम चीजें जो फिक्स ओरिजिन से रेफरेंस की जाती हैं वो एब्सोल्यूट कहलाती हैं. वो तमाम चीजें जो किसी मूविंग रेफरेंस से रेफरेंस की जाती हैं, मूविंग ओरिजिन से रेफरेंस की जाती हैं, वो आपके पास जो है वो रिलेटिव चीजें कहलाती हैं. जिस तरह यहाँ पोजीशन वेक्टर आर बी ए. अब वेक्टर एडिशन अगर मैं देखूं तो दिस वेक्टर प्लस दिस वेक्टर शुड बी इक्वल टू दिस वेक्टर, हेड टू टेल रूल से अगर हम अप्लाई करें. सो आर बी दैट इज एब्सोल्यूट पोजीशन ऑफ बी शुड बी इक्वल टू एब्सोल्यूट पोजीशन ऑफ ए प्लस रिलेटिव पोजीशन ऑफ बी विद रिस्पेक्ट टू ए. एंड सिंस इट इज अ वेक्टर इक्वेशन, अगर मैं इसमें आर बी ए को इस साइड पे रखूं और आर ए को जो है वो दूसरी साइड पे ले जाऊं, तो इट वुड बिकम आर बी ए वुड बी इक्वल टू आर बी वेक्टर माइनस आर ए वेक्टर. तो आपको इसको इस फॉर्म में भी जो है वो याद रख सकते हैं. इसी तरह जब आप इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करेंगे आपको रिलेटिव वेलोसिटी इक्वेशन मिल जाएगी, वहां से आपको फिर रिलेटिव एक्सेलरेशन इक्वेशन मिल जाएगी. बेसिकली रिलेटिव वेलोसिटी, रिलेटिव एक्सेलरेशन या रिलेटिव पोजीशन से मतलब क्या है कि अगर आप अपने आप को एक मूविंग ओरिजिन पे रख के देखें तो आपको दूसरे पार्टिकल का मोशन किस तरह का नजर आएगा, ये वो रिलेटिव पोजीशन वेलोसिटी और एक्सेलरेशन डिफाइन कर रहे हैं. इज इट क्लियर? सर ये जो ओरिजिन होगा वो भी मूविंग पार्टिकल ही होगा? देखें ओरिजिन आपका एक ओरिजिन तो ये है जिसपे तमाम चीजें आप एब्सोल्यूट मेजर करें जो कि फिक्स ओरिजिन है. दूसरा जो रिलेटिव के लिए ओरिजिन बन जाएगा वो आपका वो ओरिजिन बन जाएगा जिसके ऊपर आप अपने आप को कंसिडर करें. फॉर एग्जाम्पल आप आर बी ए फाइंड आउट कर रहे हैं तो ये आपको वो सेकंड ट्रांसलेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस बन जाएगा. इसी तरह अगर आप आर ए बी फाइंड आउट करें दैट इज द पोजीशन ऑफ ए विद रिस्पेक्ट टू बी, तो फिर ये बी आपका उस इंस्टेंट के लिए ओरिजिन बन जाएगा रिलेटिव पोजीशन फाइंड करने के लिए. ठीक है ओके सर. सर ये जो बी पे अगर मैं एज अ रेफरेंस उसको यूज कर रहा हूं तो ये जो कर्व पार्ट है तो ये पार्ट बी भी मूव ही करेगा ना? देखें ये जो सारी एनालिसिस होती है किसी एक इंस्टेंट के लिए होती है. अभी थोड़ा सा आप वेट करें, लेट मी कम टू वेरियस एग्जांपल्स रेलेवेंट टू दिस टॉपिक, उससे आपको थोड़ा सा ये टॉपिक या आपका ये वाला पॉइंट जो है वो थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा. ठीक है तो दीज आर द प्रॉब्लम्स विच आर रेलिवेंट टू दोज टू टॉपिक्स जो हमने पढ़े थे. एक तो वो एब्सोल्यूट डिपेंडेंट मोशन एनालिसिस जो हमने लास्ट वीक कवर किया था जिसमें रोप्स के साथ हमने कनेक्ट किया था, और ये वाला टॉपिक जो कि रिलेटिव मोशन एनालिसिस, इनके प्रॉब्लम्स साथ मिला के दिए गए. तो अभी हम पिछले वाले प्रॉब्लम्स सॉल्व कर चुके थे जो पहले टॉपिक के थे, अभी हम रिलेटिव मोशन एनालिसिस के कुछ प्रॉब्लम्स देखते हैं. ओके, स्टार्टिंग विद द वेरी फर्स्ट प्रॉब्लम ऑफ दिस टॉपिक which is shown to you here, example 12-25, where we have a train which is moving towards the right with a velocity of 60 miles per hour. So this train T is moving towards the right
with a speed of 60 miles per hour. Then you have a car, which is this car A. It is traveling along this road at a speed of 45 miles per hour. And this road is at an angle of 45 degrees with respect to the axis of the train. So you are asked to determine the magnitude and direction of the relative velocity of train with respect to automobile. So you need to find out the relative velocity of train with respect to automobile, the velocity of relative velocity VTA आपने जो है वो determine करनी है. So by formula अगर हम बात करें, what does this VTA would be equal to? Anyone volunteer? जो भी हमने discussion की थी, VTA क्या बराबर होगा? It should be equal to VT minus VA. ठीक है, basically equation क्या थी? VT should be equal to VA plus VTA. तो VTA would be equal to VT minus VA. अब अगर हम इन दोनों देखिए, वेक्टर इक्वेशन, इट इज अ वेक्टर इक्वेशन, सो इट इज इंपॉर्टेंट कि हम इस VT और VA को वेक्टर फॉर्म में लिखें. ये ना हम 60 माइनस 45 करके कहें कि 15 माइल्स पर आर जो है वो VT होगा. नहीं, ऐसा नहीं है. इट इज अ वेक्टर इक्वेशन, सो वी नीड टू राइट ऑल दीज थ्री टर्म्स इन टर्म्स ऑफ वेक्टर. अब वो वेक्टर फॉर्म में लिखने के लिए चॉइस आपकी हो सकती है कि आप उसको XYZ कोऑर्डिनेट्स में लिखें तीनों वेक्टर्स को, आप उसको चाहे तो NTB में लिख दें, आप उसको चाहे तो R थीटा Z में लिख दें, लेकिन ऑल दीज थ्री वेक्टर्स शुड बी रिप्रेजेंटेड इन एनी वन कोऑर्डिनेट सिस्टम. ये ना हो एक को आप NT में लिख रहे हो, एक को आप R थीटा में लिख रहे हो और एक को आप XY में लिख रहे हो. ये तमाम वेक्टर्स किसी एक कोऑर्डिनेट सिस्टम में आपने डिफाइन करने. सो स्टार्टिंग विद VT, हमें जो ट्रेन की वेलोसिटी गिवन है, इट इज गिवन टू अस एज 60 माइल्स पर आवर. एंड सिंस वी आर यूजिंग अ कन्वेंशनल XY कोऑर्डिनेट सिस्टम in which the positive right axis is the positive x axis, so what should be this vector VT would be? So this vector VT would be 60 miles per hour. Yahan tak clear hai ek ko VT vector? Yes sir. Ji awaaz aa rahi hai meri? Ji sir. Okay. Now, what about this vector VA? What should be this vector VA? Anyone volunteer? Sir, 45 cos 45 I or 45 sin 45. It should be, it should, kyunki aap dekh lein, ye wala iska direction ye hai, so it should have positive x component, positive y component, angle aapko given hai, which is 45 degrees. So this vector would become 45 cos of 45 I plus 45 sin of 45 j. So this is going to be vector VA. Values हम इसकी 45 cos 45 और 45 sin 45 निकाल सकते हैं. So overall this VTA vector would be VT vector, which is 60 I minus VA, which is 45 cos 45 I plus 45 sin 45 j. So coming to the overall solution, जिस तरह भी बात हुई, VT हमारे पास 60 I था, VA जो है it would be 45 cos 45 I plus 45 sin 45 j, it would be 31.82 I plus 31.82 j miles per hour. So as per the equation VT equal to VA plus VTA, ये आपने VT की value लिख ली, ये आपने VA की value लिख ली, so ultimately VTA is going to be VT minus VA. So overall this relative velocity of train with respect to automobile would be 28.12 I minus 31.12 j. अब देखें, ट्रेन तो स्ट्रेट लाइन में मोशन कर रही थी. अगर आप एक फिक्स्ड ओरिजिन से इसको मेजर करते तो आपको ये स्ट्रेट लाइन मोशन ही नजर आ रहा होता टुवर्ड्स द पॉजिटिव एक्स एक्सिस, बट सिंस यू हैव कंसीडर्ड योरसेल्फ टू बी स्टैंडिंग ऑन दिस पार्टिकल ए, तो आपको वी टी जो है इसके मोशन के भी दो कंपोनेंट्स नजर आ रहे हैं, उसमें आई भी आ रहा है और उसमें जे कंपोनेंट भी आ रहा है. सो दिस इज बेसिकली द रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ ट्रेन विद रिस्पेक्ट टू ऑटोमोबाइल. जब आपने अपने आप को एज अ ट्रांसलेटिंग फ्रेम ऑफ रेफरेंस के तौर पे यहाँ वी ए के ऊपर जो है वो प्लेस कर लिया, तो आपको ट्रेन की वेलोसिटी जो है उसके दोनों कंपोनेंट्स नजर आ रहे हैं. इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस सर. सो वंस यू हैव फाउंड दिस वेक्टर, देन सिंपली इसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन जो है वो आप निकाल सकते हैं. जब किसी भी वेक्टर को वेक्टर फॉर्म में आपको कोई चीज मिल जाए, उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन जो है वो आप निकालते हैं, उसके कंपोनेंट्स को स्क्वायर करके सम करके अंडर रूट कर लें, इसका मैग्नीट्यूड आ जाएगा और टेंजेंट वाले फॉर्मूले से आपको उसका डायरेक्शन मिल जाएगा. डायरेक्शन की अगर हम बात करें, एक्स पॉजिटिव वाई नेगेटिव, कौन से क्वाड्रेंट में ये लाई करेगा? सर फोर्थ क्वाड्रेंट.
फोर्थ क्वाड्रेंट तो बेसिकली जो आप एंगल फाइंड आउट कर रहे हैं वो एक तरह से ये वाला एंगल है जो कि टेन के तरीके से आपने जो है वो फाइंड किया है। ठीक है, कोई क्वेश्चन जो आप इस आसान सी एग्जांपल के हवाले से पूछना चाहेंगे? ओके, सो थोड़ा सा मुश्किल प्रॉब्लम देखते हैं और इसमें फिर आपकी ट्रिग्नोमेट्री काफी ज्यादा जज होगी। एग्जाम्पल 12-26, थोड़ा सा पहले इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं कि अगेन वी हैव टू पार्टिकल्स, वन इज दिस प्लेन ए विच इज ट्रेवलिंग अलोंग अ स्ट्रेट लाइन पाथ विद द गिवन काइनेमेटिक्स के इट्स एट दिस मोमेंट इट इज ट्रेवलिंग विद अ स्पीड ऑफ 700 किलोमीटर पर आवर एंड इट इज एक्सेलरेटिंग एट अ रेट ऑफ 50 किलोमीटर पर आवर स्क्वायर। सो आपके पास एक पार्टिकल है जो कि प्लेन ए है, इट इज ट्रेवलिंग अलोंग अ स्ट्रेट लाइन पाथ विद द वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन शोन टू यू इन द फिगर। देन यू हैव अ सेकेंड प्लेन which is plane B, and this plane B is traveling along a circular path having a radius of 400 kilometers. So plane B is basically traveling along a circular path. At the moment when both the planes are in line with each other, ki ye dono planes A aur B jo hai wo ek dusre ke bilkul saath saath aa gaye, is stage pe jo B ki kinematics aapko given hai wo kya hai ki this plane B is having a velocity of 600 kilometers per hour at the instant, whereas it is decelerating at a rate of 100 kilometers per hour square. अब ये जो 100 kilometers per hour square है, ये क्या इसकी total deceleration है या उसका एक component है? So total है, magnitude given है. So should I take it as AB? सर ये सिर्फ अलोंग उसके है ना जो टेंजेंशियल पॉइंट बनता है उसके कर्व पे। जी, तो जो टेंजेंशियल एक्सिस के अलोंग एक्सेलरेशन होती है उसको हम क्या कहते हैं? टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। तो इट इज बेसिकली द टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन ओनली। आपके पास जो टोटल एक्सेलरेशन बनेगी इट इज गोइंग टू बी अ वेक्टर सम ऑफ टेंजेंशियल एज वेल एज नॉर्मल एक्सेलरेशन। तो आपने यहाँ गलती से इसको 100 किलोमीटर ए बी लेके सॉल्व नहीं कर देना, बेसिकली इट इज द टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ एक्सेलरेशन, यू नीड टू फाइंड आउट द नॉर्मल कंपोनेंट एज वेल एंड देन यू नीड टू वेक्टोरिकली एड द टेंजेंशियल एंड नॉर्मल कंपोनेंट्स टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ ए बी। जब भी पार्टिकल किसी कर्व पाथ में ट्रेवल कर रहा हो तो आपकी जो एक्सेलरेशन होती है वो दो कंपोनेंट्स की फॉर्म में आती है, एक टेंजेंशियल कंपोनेंट और दूसरा नॉर्मल कंपोनेंट। ओके, उसकी बात अभी हम तफसील के साथ अगली स्लाइड से भी करेंगे। क्वेश्चन की वर्डिंग अगर हम देखें, यू नीड टू डिटरमिन the velocity and acceleration of B measured by the pilot of A, yani V B with respect to A find out karni hai, isi tarah A B with respect to A find out karni hai, ye do cheeze aapne jo hai wo determine karni hai. Thoda sa main isko clear kar deta hu. Pehle hum baat karte hain velocity ki. So in order to find out the relative velocity of B with respect to A, द इक्वेशन इज सिंपल के रिलेटिव वेलोसिटी के लिए वी बी ए अगर हमें फाइंड करनी है तो इक्वेशन इज वेलोसिटी ऑफ बी शुड बी इक्वल टू वेलोसिटी ऑफ ए, ये दोनों एब्सोल्यूट वेलोसिटी आ गई, प्लस रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ बी विद रिस्पेक्ट टू ए। सो दिस इज द रिलेटिव वेलोसिटी इक्वेशन विच इज बीइंग रिटन फॉर वी बी विद रिस्पेक्ट टू ए। नाउ कमिंग टू द वेक्टर्स विच आर बीइंग इन्वॉल्वड इन दिस इक्वेशन, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज दिस एब्सोल्यूट वेलोसिटी ऑफ ए, क्या ये वेक्टर बता सकते हैं आप? It's 700 j kilometers per hour, which is the absolute velocity of A. Coming to the absolute velocity of B, which is being represented by VB vector, it is going to be 600, and again since it is directed towards the positive y axis, so it is going to be 600 j. इससे हमारे पास वेलोसिटी ऑफ बी विद रिस्पेक्ट टू ए, अगर मैं वेक्टर की बात करूं तो वो वी बी माइनस वी ए आ जाएगा विच इज 600 माइनस 700, सो इट कम्स आउट टू बी माइनस 100 जे। सो रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ बी विद रिस्पेक्ट टू ए कम्स आउट टू बी माइनस 100। इसका मतलब क्या है फिजिकली? अगर आप अपने आप को कंसिडर करेंगे टू बी द पायलट ऑफ से प्लेन ए, सो आपको बी जो है वो एक लिहाज से, अगर आप ए के ऊपर अपने आप को अपने आप को पायलट समझेंगे ए का या कोई ऑब्जर्वर समझेंगे हु इज इन प्लेन ए, तो उसको प्लेन बी जो है वो 100 किलोमीटर्स पर आर के हिसाब से पीछे की तरफ जाता हुआ नजर आएगा।
इज इट क्लियर कि ये रिलेटिव वेलोसिटी से मुराद क्या है? अभी सिंगल लाइन के अलोंग आ गई है तो समझना आसान है. द रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ वी विद रिस्पेक्ट टू ए कम्स आउट टू बी -100 j. इसका मतलब क्या है कि अगर आप ए के अंदर बैठे हुए हैं, प्लेन ए के अंदर, तो आपको प्लेन बी जो है वो 100 km/h के हिसाब से पीछे की तरफ जाता हुआ नजर आएगा. इज दिस पॉइंट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस सर. अगर मैं आपसे कहूं कि यहाँ रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ ए विद रिस्पेक्ट टू बी फाइंड आउट करें, तो वो हो जाएगा वी ए माइनस वी बी, तो वो आपके पास वेक्टर आएगा 100 j. उससे क्या मुराद है कि अगर आप अपने आप को प्लेन बी में बैठा हुआ महसूस करें, तो फिर आपको प्लेन ए 100 km/h के हिसाब से आगे की तरफ जाता हुआ नजर आएगा. सो आई होप कि ये रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट हर एक को क्लियर हो गया होगा. कोई डाउट इस रिलेटिव वेलोसिटी के हवाले से? क्लियर है. अच्छा चलें, अब सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग को बेहतर बनाने के लिए, अभी हम एक्सेलरेशन पे मूव नहीं करते, मैं आपसे कहता हूँ कि यही क्वेश्चन आपको गिवन है. बट नाउ प्लेन बी इज नॉट लोकेटेड एट द इंस्टेंट विच इज शोन टू यू हियर, कि मैं कहता हूँ प्लेन बी यहाँ मौजूद नहीं है, रादर प्लेन बी इज एट द पोजिशन शोन. और ये पोजिशन किस तरह मार्क की हुई है, ये मैं कहता हूँ कि ये एंगल आपको गिवन है विच इज से 30 degrees. अब मैं आपसे कहूं कि नाउ यू नीड टू फाइंड आउट द रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ वी विद रिस्पेक्ट टू ए. बाकी काइनेमेटिक्स की वही है कि ये आपके पास स्पीड इसकी इस इंस्टेंट पे 600 km/h जो है वो गिवन है. सो अब अगर मैं आपसे कहूं कि इस वी बी को जरा वेक्टर फॉर्म में लिख दें, तो आपकी ट्रिग्नोमेट्री क्या कहती है, ये वेक्टर क्या बन जाएगा? कैन यू राइट दिस वेक्टर? सर एक मिनट दें. जी जी, आप एक मिनट से ज्यादा ले लें. वेलोसिटी बाय डेफिनेशन, व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी? इट इज गोइंग टू बी टेंजेंट टू द कर्व. ऐसा ही है सर. कंपोनेंट साइन ऑफ, तो थोड़ा सा और से देखें, अगर ये एंगल 30 था तो ये एंगल 30 होगा, और ओवरऑल जो एंगल 90 होता है तो रिमेनिंग एंगल आपका 60 आ जाएगा. So what should be VB now? 600 cos 60 plus 660 j. 600 cos 60 plus 600 sin of 60 j. ये आपके पास जो है वो VB आ जाएगा. क्लियर है ये पॉइंट हर एक को? जी सर. चलें, अब थोड़ा सा आपकी अंडरस्टैंडिंग को मैं मजीद चेक कर लेता हूँ. जस्ट आपकी ट्रिग्नोमेट्री का एक तरह से इम्तिहान है, कि वजह मैं इसे बता रहा हूँ क्योंकि मुख्तलिफ इंस्टेंट्स आपको मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स से मिलेंगे, तो बजाय इसके कि हम नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स करें, इसी में हम मुख्तलिफ चीज़ें जो है वो सेट करके देख सकते हैं. ओके, नाउ लेट अस सपोज कि मैं आपसे कहता हूँ कि प्लेन बी इज नॉट एट द इंस्टेंट शोन हेयर, रादर दिस प्लेन बी इज एट द इंस्टेंट विच इज शोन हेयर, एंड एट द मोमेंट दिस प्लेन बी इज ट्रेवलिंग इन दिस वे, और इसकी वेलोसिटी जो है वो 600 km/h इस तरह गिवन है, एंड द एंगल विच इज गिवन टू यू हेयर इज से 30 degrees. ये 30 degrees है. नाउ व्हाट शुड बी द वेक्टर वी बी? अब फिर मैं क्या कहता हूँ, वही होगा सारा, बस ये वाला कंपोनेंट है वो नेगेटिव हो जाएगा. कोऑर्डिनेट डिफाइन करेंगे, कोऑर्डिनेट. तो आपके आपके पास अब x पॉजिटिव और y नेगेटिव आ जाएगा, एंगल वही रहेगा 60 डिग्री. से 600 cos 60 i माइनस 600 sin 60 j. ठीक है, तो अब कोई भी इंस्टेंट आपको दे दिया जाए. इसी तरह मैं आपको मजीद मुश्किल सवाल देने के लिए कहूं कि a जो है इट इज ऑल्सो ट्रेवलिंग अलॉन्ग अ कर्व, पाथ में भी a यहां मौजूद है, b यहां मौजूद है, इनकी आप आपस में रिलेटिव वेलोसिटी फाइंड आउट करें. तो इसी तरह a के लिए भी आप उसके सेंटर से एंगल शेंगल निकाल के उसको रिजोल्व करेंगे, वी ए को वी बी को भी रिजोल्व करेंगे, एंड इन द एंड वी बी ए शुड बी इक्वल टू वी बी माइनस वी ए. सो कोई भी इंस्टेंट दे दिया जाए, कोई इशू तो नहीं है वेलोसिटी के हवाले से? नहीं सर, क्लियर है. तो ये वो आपका सलूशन है जो कि ऑलरेडी हमने पिछली स्लाइड पे कर लिया है, सिंपल इंस्टेंट का, जब ये दोनों प्लेन एक दूसरे के आमने सामने आए हुए. सो एज अ ऑब्जर्वर सिटिंग इन प्लेन ए, आपको बी की वेलोसिटी जो है वो -100 j/h के तौर पे नजर आएगी. ओके, एक्सक्यूज मी सर. जी पूछें. एक्सक्यूज मी सर, जब हमारे पास वी बी की थीटा आता है डायरेक्शन, तो उसका क्या मतलब होता है?
वीबी का थीटा बेसिकली वो, तो वो एब्सोल्यूट वेलोसिटी है जो कि आपके पास एक स्टेशनरी फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो है, अगर आप इसे स्टेशनरी फ्रेम ऑफ रेफरेंस से मेजर कर रहे हैं तो वो आपको जो है वो मिल रहा होता है। ठीक है, जब भी हम वीबी की बात करते हैं तो इट मीन्स कि आपके पास ये एक्स वाई है और आप अपने आप को इस ओरिजिन पे खड़े होकर देख रहे हैं कि वीबी की आपको क्या वेलोसिटी नजर आ रही है। सो इट इज द एब्सोल्यूट वेलोसिटी जो कि फिक्स्ड ओरिजिन से मेजर की जा रही है। जब हम रिलेटिव की बात करें तो या तो ए पे खड़े होकर बी की आप वेलोसिटी देख रहे हैं या बी पे खड़े होकर ए की वेलोसिटी आप देख रहे हैं, तो वो रिलेटिव वेलोसिटी हो जाएगी बिकॉज ए और बी दोनों जो है वो किसी ना किसी वेलोसिटी के साथ मूव कर रहे हैं। ओके सर, थैंक यू सो मच। ठीक है, ओके, नाउ कमिंग, इसको मैं थोड़ा सा स्क्रीन को क्लियर करता हूँ और अब हम थोड़ा सा एक्सेलरेशन की बात करते हैं। जी पूछिए सर, हम जब वी वी की जो वेलोसिटी है हम वी ए एयरप्लेन के साथ कंपेयर करेंगे तो हम इसमें ये इसे कर्वेचर क्यों नहीं बीच में कंसिडर कर रहे हैं? देखिए कर्वेचर इसलिए नहीं, कर्वेचर इसलिए नहीं कर रहे बिकॉज ऑल्दो बी इज मूविंग अलोंग अ कर्व पाथ बट एट द इंस्टेंट ये दोनों जो प्लेन हैं ये बिल्कुल एक दूसरे के इन लाइन आए हुए हैं। इन लाइन आने से क्या मुराद है कि इसकी वेलोसिटी का डायरेक्शन तो था ही स्ट्रेट लाइन के अलोंग, लेकिन जब ये वाले कर्व की बात करें तो चूंकि वेलोसिटी हमेशा टेंजेंट टू द कर्व होती है तो इस इंस्टेंट पे ये भी जो है वो इसी डायरेक्शन में आया हुआ है, इसलिए हमने सिंपली 700 माइनस 600 या 600 माइनस 700 कर दिया बिकॉज बोथ ऑफ देम वर टुवर्ड्स द वाई एक्सिस, तो जे के साथ हमने इस वेक्टर को लिखा था। वेलोसिटी तो बाय डेफिनेशन हमेशा टेंजेंट टू द कर्व होती है, हम उस इंस्टेंट की बात कर रहे हैं। एज सून एज द इंस्टेंट चेंजेस ये प्लेन थोड़ा सा आगे मूव कर जाए तो डेफिनेटली इसकी वेलोसिटी कोई ना कोई एंगल बना रही होगी। ओके सर, थैंक यू। ठीक है, ओके, सो मैं इसको, और कोई क्वेश्चन तो नहीं है किसी का ताकि हम थोड़ा सा एक्सेलरेशन की बात कर लें? ओके, नाउ कमिंग टू द एक्सेलरेशन टर्म अगेन, जिस तरह हमने वेलोसिटी के केस में कहा था, लेकिन एक्सेलरेशन के केस में थोड़ा सा जो इक्वेशन है और एनालिसिस है वो थोड़ी सी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। वो किस तरह कि एज फार एज द एक्सेलरेशन ऑफ बी विद रिस्पेक्ट टू ए इज कंसर्न दैट ए बी ए वैक्टर बाय डेफिनेशन शुड बी इक्वल टू ए बी वैक्टर माइनस ए ए वैक्टर, यानी आप रिलेटिव पोजिशन या रिलेटिव एक्सेलरेशन ऑफ बी विद रिस्पेक्ट टू ए शुड बी इक्वल टू द एब्सोल्यूट एक्सेलरेशन ऑफ बी माइनस द एब्सोल्यूट एक्सेलरेशन ऑफ ए। सबसे पहले हम ए को अगर कंसिडर करें, What is the absolute acceleration of A? Is it given to you? Vector form में क्या होगी ये? 50 j sir. So it is 50 j kilometers per hour square, which is already given to you on the figure. Now coming to plane B. Since plane B is moving along a curved path, so basically for a curved path, the acceleration of B vector AB should be equal to the vector sum of its two components, that is AB tangential and AB normal. So the total acceleration of B would be equal to AB tangential and AB normal. इन दोनों का आपने vector sum लेना है, ठीक है? अब थोड़ा सा बात करते हैं। normal आया था। क्या चीज? velocity के लिए नहीं normal आया था। देखें, velocity के लिए इसलिए normal नहीं आया था कि आप velocity को anti coordinate system refresh करें ना अपने थोड़े से kinematics को। velocity was always going to be tangent to the curve. आपकी tangential axis भी tangent to the curve define होती है, तो आपकी velocity सारी के सारी tangential axis के along आती है, इसलिए वहाँ normal component नहीं आ रहा होता। ठीक है, समझ गया। ठीक है, समझ आ गई है। इसी तरह जब हम acceleration की बात करते हैं तो acceleration जो है वो हमेशा दोनों components को मिला के बनती है, which is tangential component जो t-axis के along होता है, नॉर्मल कंपोनेंट जो है एक्सिस के अलोंग होता है, तो इसलिए हमने लिखा है ए बी वैक्टर शुड बी इक्वल टू ए बी टी वैक्टर प्लस ए बी एन वैक्टर। अब अगर मैं ए बी टी वैक्टर की बात करूं तो ए बी टी वैक्टर क्या होना चाहिए एज पर जो हमें फिगर गिवन है? जो गिवन है 100, उसका डायरेक्शन क्या है? सर टेंजेंशियल टू द कर्व ही है डाउनवर्ड। Downward मतलब minus j. Tangential to the curve है, लेकिन opposite to velocity है. It means कि ये decelerate कर रहा है. हमने ये कहा था ना, जब v और at same direction में आए तो it means कि particle accelerate कर रहे हैं. जब v और at opposite आए तो it means कि particle decelerate कर रहे हैं. So आपकी इस direction में negative y axis है. So a would become minus 100 j. ये point है, देखिए clear है? Yes sir. किसी को कोई doubt इस abt के हवाले से? ओके, सो कमिंग टू ए बी एन नाउ,
what should be the magnitude of ABN? Do you remember the formula? V square divided by R. R to given G. V square divided by rho ya R, jo bhi aap kehte hain. R is given to you as 400. V, what about V? Given it 600. V be given as 600. So 600 square divided by 400 would give you the magnitude of AB normal. Suppose मैं कहता हूँ वो magnitude अभी मेरे पास calculation नहीं है, अगली slide पे हुई भी है. Suppose मैं कहता हूँ वो कोई alphabet X से मैं represent कर देता हूँ इस V square over rho को. ये तो magnitude हो गया इस ABN का. So इसको अगर मैं vector form में लिखना चाहूँ, ये magnitude हो गया which is X. What about its direction? Normal component of acceleration किस direction में आता है? It is always going to be towards the center of curvature. So यहाँ आपके पास center of curvature ये है. It means that this is going to be the direction of AB normal. ये कौन सी axis बनती हैं? Minus I, plus I. के plus I. Plus I, sorry. So plus I. So overall आपके पास जो AB normal आएगा, it is going to be XI. So AB would become XI minus 100 J. Is it clear to all of you कि AB हमने किस तरह find किया है? It is going to be AB tangential plus AB normal. AB tangential minus 100 J था. AB normal हमारे पास XI था, where X is V square over rho. So overall AB vector would be equal to XI plus XI minus 100 J. Clear है यहाँ तक? Is it clear to all of you? Please reply कर दें. चलें. अब आपके पास जब ये clear हो गया, अभी हम पहले इस question को solve करते हैं, फिर थोड़ा सा मैं इसके instants change करता हूँ. ठीक है, अभी हमने जिस तरह बात की है कि हमारे पास AB tangential आ गया which is minus 100 J, हमारे पास AB normal आ गया which is V square over rho, so it comes out to be 900. AB normal would then become vector form में 900 I बन जाएगा and overall AB would be 900 I minus 100 J. So AB as per the relative acceleration equation, AB should be equal to AA plus ABA. So ABA would be AB minus A. So ये आपके पास ABA की value आ जाएगी, ये इसका magnitude और ये इसका डायरेक्शन आ गया. तो बाकी क्वेश्चन सिंपल है. मुझे सिर्फ आप ये बताएं कि सपोज मैं इंस्टेंट चेंज करता हूं और मैं कहता हूं कि इस इंस्टेंट पे आपके पास जो प्लेन बी है इट इज लोकेटेड एट दिस पॉइंट और बाकी काइनेमेटिक्स उसकी उसी तरह है, ये 600 किलोमीटर पर आवर है और ये आपके पास 100 किलोमीटर पर आवर स्क्वायर है. ये एंगल आपको नोन है, जिस तरह हमने पिछला इंस्टेंट कंसिडर किया था, से ये आपके पास 30 डिग्रीज आ गया है. सो नाउ कैन यू Tell me what is going to be AB tangential vector? Yes, it is sine. जी, आप थोड़ा सा tangential vector बताने हैं. Sir, वो 100 into cos 60. अब देखें, angle थोड़ा सा आपको नजर आ रहे हैं, ये 30 है. Minus 100 into cos 60. Okay, नहीं अब देखें. आप कह लें आप माइनस 100 cos 60 i माइनस 100 sin 60 j. अब इसका x भी नेगेटिव बन रहा है और इसका y भी नेगेटिव बन रहा है. सो माइनस 100 cos 60 i माइनस 100 sin 60 j, ये आपका जो है वो AB tangential बन जाएगा. क्लियर है यहां तक? यस सर. ओके, नाउ माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज What should be vector ABN for this instant? Magnitude तो वही रहेगा because हमने velocity नहीं change की, radius नहीं change किया, so V square over rho which is 600 square over 400 वो तो same रहेगा जिसको हमने X या 900 से denote किया था. तो वो तो magnitude हो गया, लेकिन vector form में क्या होगा ABN? Sir, sir उसके भी दो components बनेंगे. बिल्कुल ठीक है. तो ये ब्लू में आपको नजर आ रहा है ABN वेक्टर जो मैंने अभी ड्रॉ किया. 900 cos 30 i ओके और माइनस 900 cos 30 i और 900 cos 30 i और माइनस 900 sin 30 j. दैट्स करेक्ट. सो माइनस 900 sin 30 j. सो ओवरऑल आपके पास AB जो होगा इट इज गोइंग टू बी द वेक्टर सम ऑफ AB नॉर्मल एंड AB टेंजेंशियल. इज दिस पॉइंट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? समझ आ गया है हरेक को? सो अब आपको कोई भी इंस्टेंट दे दिया जाए, आई होप के आपके लिए वो मुश्किल नहीं होगा. इसी तरह मैं अगर आपसे कहूँ कि पार्टिकल ए जो है वो इस इंस्टेंट पे वो भी कर्व में ट्रेवल कर रहे हैं, उसकी मैं आपको वेलोसिटी और से एक्सेलरेशन दे दूँ और आपको उसका एंगल दे दूँ, उसका रेडियस दे दूँ, तो कोई मुश्किल तो पेश नहीं आएगी उसके भी
कंपोनेंट्स बनाने में, जब भी कर्व में ट्रेवल कर रहा होगा पार्टिकल तो उसके एक्सेलरेशन के दो कंपोनेंट्स आएंगे, टेंजेंशियल और नॉर्मल एक्सिस के अलोंग, और जब भी स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रहा होगा तो फिर जाहिर है उसके स्ट्रेट लाइन के एक्सिस के अलोंग ही उसकी वेलोसिटी और एक्सेलरेशन आएगी. इज द पॉइंट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस सर. चलिए मेरा आपसे अगला एक अहम क्वेश्चन. यहाँ मैंने तमाम चीजों को कन्वर्ट कर लिया इन एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स. क्या मेरे पास चॉइस ये नहीं थी कि मैं तमाम चीजों को एंटी कोऑर्डिनेट्स में ले जाता? काम लंबा पड़ जाता है. कैसे? चलिए मैं आपसे कहता कि इसको जरा एंटी कोऑर्डिनेट में सॉल्व करें तो फिर क्या होता? सर एंटी कोऑर्डिनेट्स मुराद आपका वो जो रोटेशन वाले थे वो वाले? जी बिल्कुल वही वाले. सपोज मैं आपसे कहता ये पार्टिकल जो है, चलिए मेरे क्वेश्चन को सिंपल कर देता हूँ, मैं कहता ये यहाँ मौजूद है, फिर उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं हुई थी सर, वो नॉर्मली एक ही साइड पे रहता और टेंजेंशियल भी थे. आपकी टेंजेंशियल एक्सिस ये आ जाती, नॉर्मल एक्सिस ये आ जाती, लेकिन एंटी कोऑर्डिनेट तो हर पार्टिकल के हिसाब से डिफाइंड होता है ना. मसलन अगर ये ट्रेवल कर रहा होगा इस कर्व में तो इसका एन और टी डिफरेंट होगा, उसका एन और टी डिफरेंट होगा, इसलिए मैंने इसको एन टी में नहीं लेके गया बल्कि सब कुछ एक्स वाई में ले आया ताकि वो दोनों के लिए जो है वो सेम हो जाए. इज दिस पॉइंट क्लियर टू ऑल ऑफ यू? यस सर. टाइम भी ऑलमोस्ट 12:15 हो गया, कितने 12:20 में खत्म होती है क्लास? यस सर. तो हम ऐसा करते हैं कि वी आर गोइंग टू स्टॉप एट दिस पॉइंट. इससे रेलिवेंट, इस टॉपिक से रेलिवेंट जो एक आध एग्जाम्पल या एक्सरसाइज का प्रॉब्लम है वो इंशाल्लाह कल सुबह की क्लास में सॉल्व करेंगे, और कल ही की क्लास में फिर हम काइनेटिक्स का चैप्टर भी स्टार्ट कर देंगे और उसका जो पहला टॉपिक है वो कल खत्म करेंगे. तो मैं थोड़ा सा रिपीट कर दूं, अगर जो जिन लोगों ने लेट ज्वाइन किए है थोड़ा सा उनके लिए कि असाइनमेंट्स काइंडली चेक कर लें. आई हैव अपलोडेड एन असाइनमेंट नंबर 1 फॉर द कोर्स ऑफ इंजीनियरिंग डायनेमिक्स, वो आपको विजिबल होगी. द ड्यू डेट इज December 13, संडे है, संडे को रात 12 बजे. अब ये ना हो कि संडे को रात 10 बजे आप सोचें कि असाइनमेंट कंप्लीट करनी है और फिर कोई एमएस टीम्स का इशू आ जाए और आप अपलोड ना कर सकें, तो कोशिश करें आप आखिरी दिन का क्यों वेट करें. वीकेंड स्टार्ट होता है फ्राइडे को, 4 क्वेश्चन हैं जो आपने सॉल्व करने हैं, वो काइंडली हाथ से सॉल्व करें, पिक्चर खींचें, उसका PDF या वर्ड बनाएं और एमएस टीम्स से फ्राइडे या सैटरडे को अपलोड कर दें. काइंडली लास्ट डे लास्ट मोमेंट का वेट ना करें क्योंकि डेट एक्सटेंड नहीं होगी. अगर आप टाइम पे सबमिट करवा देंगे तो प्रोबेबली आपके पूरे मार्क्स आएंगे, अगर आप लेट करेंगे तो उसी हिसाब से आपके मार्क्स डिडक्ट होंगे. तो ये तो आपका असाइनमेंट नंबर 1 के हवाले से. एज फार एज क्विज नंबर 1 इज कंसर्न, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हमारा क्विज नंबर 1 होगा. टॉपिक, डेट और टाइम मैं आपको बता दूंगा, लेकिन द पैटर्न इज गोइंग टू बी एग्जैक्टली सिमिलर कि MS फॉर्म्स पे हम वो क्विज लेंगे, आपसे लिंक शेयर कर दिया जाएगा ड्यूरिंग द मीटिंग और आपने फिर उस पर न्यूमेरिकल्स को MCQ की फॉर्म में मैंने तोड़ा हुआ होगा. प्रोबेबली कहीं आपके रजिस्ट्रेशन नंबर भी ऐड हो रहे होंगे जिसकी वजह से हर एक का सोल्यूशन डिफरेंट होगा दूसरे के सोल्यूशन से. तो कोशिश करें कि थोड़ी सी तैयारी कर लें. प्रोबेबली हम पहले स्ट्रेट लाइन मोशन से स्टार्ट करेंगे और फिर हम कर्वीलिनियर मोशन में से एक आध क्विज लेंगे. 2 क्विज हमारे इस चैप्टर से होंगे, एक स्ट्रेट लाइन मोशन से कर लेंगे, एक प्रोबेबली प्रोजेक्टाइल मोशन से कर लेंगे. फिर इसी तरह इतने में काइनेटिक्स हमने खत्म कर लिया होगा तो क्विज नंबर 3 हम काइनेटिक्स से भी ले सकते हैं. ओवरऑल अगर हम वेटेज की बात करें तो अभी नस से कहा गया है कि क्विज की वेटेजेस 20-30% होनी चाहिए, तो प्रोबेबली वी विल पुट इट ऑन 30%. क्विजेस हम 30% के रख लेंगे या शायद असाइनमेंट्स 10-15% की रख लेंगे और बाकी आपका फाइनल एग्जाम होगा. सो आई होप दैट द थिंग्स आर क्लियर टू ऑल ऑफ यू. कोई क्वेश्चन जो आप पूछना चाहें? सर मेड नहीं होने वाला? देखिए अभी तक तो इन्फो यही है कि शायद मिड ना हो, लेकिन अगेन अगर मिड होता भी है तो इसी हिसाब से परसेंटेजेस आपकी चेंज भी की जा सकती हैं. ओके सर. ओके सर. ओके सो शैल आई स्टॉप द रिकॉर्डिंग ऑफ टुडेस क्लास? कोई क्वेश्चन तो नहीं है किसी का? नो सर, नो क्वेश्चन. ओके सो लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग ऑफ टुडेस क्लास.